सियापति रामचंद्र की जय। जगत जननी श्री माता जी की जय। उमापति महादेव की जय। आनंद कंद भगवान की जय। सभी प्रेमी भाई बहनों को जय श्री राम। आज मैं भगवान श्री राम की कृपा से संत तुलसीदास कृत रामायण के बालकांड नामक पाठ से सुना रहा हूँ, जिसमें संत और असंत की वंदना की गई है। सभी प्रभु भक्त ध्यान से सुनकर आत्मलाभ प्राप्त करें। धन्यवाद। बहुरी बंदी खलगन सती भाई, जे बिनु काज दाहिने हूँ बाई। परहित हानि लाभ जिन केरे, उजरे हर्ष विषाद घन बसेरे। अब मैं सच्चे भाव से दुष्ट जनों की वंदना करता हूँ, जो बिना प्रयोजन ही अपने हितैषियों के शत्रु बन जाते हैं। दूसरे के हित की हानि ही जिनके लिए लाभ है, और किसी के गुजरने से उनको प्रसन्नता और बचने से दुख होता है। कहत सुनत पर अगन अगाही, जे पृथु शेष सरिष जग माही। हर जस राकेश राहु से, पर अकाज भट सहस बाहु से। जो दूसरों के पापों को कहते सुनते नहीं अगाते हैं, वे मानव पृथु और शेषी के तुल्य जगत में आकर प्रकट हुए हैं। जो श्री विष्णु और शिव जी के यश रूपी चंद्रमा को राहु के समान और दूसरे का काम बिगाड़ने को सहस्त्र बाहु के समान योद्धा बन जाते हैं। जे पर दोष रखहि साखी, परहित घृत जिनके मन माखी। तेज कृशानुरोष महिषेषा, अघ अवगुण धन धनी धनेशा। वे पराये 2000 नेत्रों से देखते हैं, और पराये हित रूपी घी को बिगाड़ने में जिनका मन मक्खी के समान है। दुष्टों का तेज अग्नि के समान और क्रोध यमराज के समान है। पाप और अवगुण रूपी धन के लिए तो वे मानो साक्षात कुबेर ही हैं। उदय केत समहित सबही के, कुंभकर्ण सम सोवतनी के। हर अकाजु लगी तनु परिहरहि, जिमि हिम उपल कृषि दलि गरहि। केतु के उदय से सबको क्लेश होता है, इसी प्रकार दुष्टों की बढ़ती से सबको बराबर क्लेश होता है। वे कुंभकर्ण के समान सोते हैं तो अच्छा है। वे पराया काम बिगाड़ने को अपना शरीर तक त्याग देते हैं। जैसे पाला और ओले खेती को मिटाकर आप गल जाते हैं, ऐसे ही दुष्टजन हैं। बंधौ खल जस शेष सरोषा, सहस बदन बरनई पर दोषा। पुनि प्रवनौ पृथुराज समाना, पर अग सुनहि सहज दश काना। उन दुष्टों को मैं शेष जी के समान जानकर वंदना करता हूँ, जो बड़े रोष से 1000 मुखों से पराये दोषों का बखान करते हैं। पुनः दुष्ट जनों को राजा पृथु के समान जानकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों को 10,000 कानों से सुनते हैं। बहुरी शक्र सम बिनवउ तेहि, संतत सुरानीक हित जेहि। बचन भद्र जेहि सदा प्यारा, सहस नयन पर दोष निहारा। फिर मैं उनको इंद्र के समान नमस्कार करता हूँ, जिनको नीक अच्छी सुरा मदिरा सदैव प्यारी लगती हैं। जैसे इंद्र को सुर अनेक देवसेना सदा प्रिय है, जिनको कठोर वचन सदा प्यारा लगता है, और जो अपने नेत्रों के समान प्राय दोषों को देखते हैं। उदासीन अरिमित हिता,
सुनत जरहि खल रीति, जानि पानि जुग जोरि जन विनती करहि सप्रीति। उदासीन शत्रु और मित्र का हित सुनते ही जल जाते हैं, यह खलों की रीति है। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर मैं उनसे विनती करता हूँ, मैं अपनी दिश कीन निहोरा, तिन्ह निज रोर न लाओ भोरा। बायस पाल्यहि अति अनुरागा, होई निरामिष कबहु की कागा। मैंने तो अपनी ओर से विनती कर ली है, परंतु वे अपनी ओर से निष्कपट भाव नहीं लाएंगे। खीर खिलाकर बड़े प्रेम के साथ पालो तो भी कौआ क्या बिना मांस खाने वाला हो सकता है। बंदौ संत असज्जन चरना, दुख प्रद उभय बीच कछु बरना। बिछुरत एक प्राण हरि लेहि, मिलत एक दुख दारुण देहि। मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दुखदाता दोनों ही हैं, परंतु दोनों के बीच में कुछ भेद वर्णन किया है। संत तो गुणों से बिछुड़ते समय मानो प्राण हर लेते हैं, और एक असंत अपने अवगुणों से मिलते ही दुख देते हैं। उपजाहि एक संग जग माही, जलज जोग जिमि गुण बिलगाही। शुद्ध सुरासम साधु असाधु, जनक एक जग जलधि अगाधु। संसार में दोनों ही एक साथ उत्पन्न होते हैं, परंतु कमल और जोंक के समान गुण अलग होते हैं। अमृत के समान साधु हैं और मदिरा के समान असाधु। इन दोनों का पिता असा संसार, और अमृत और मदिरा का पिता अथाह समुद्र है। बल अन भल निज निज कर तोति, लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सरि साधु, करल अनल कलिमल सरि व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जेहि भावनीक तेहि सोई। संत और असंत अपनी करतूत से सुयश और अपयश रूपी विभूति को पाते हैं। अमृत, चंद्रमा, गंगा, साधु, गरल, अग्नि, कर्मनाशा नदी, व्याध, इन सब के गुण और अवगुण सब कोई जानता है, पर जो जिसको भावे वही अच्छा है। भलो भलाहि पैलहि, लहि निशा निचायहि नीचू। सुधा सराहि अमरताम, गरल सराहि मीचू। भले भलाई से बड़ाई पाते हैं और नीच निचाई से। अमृत अपने अमरत्व से सहारा जाता है, और विष तत्काल मारने से सहारा जाता है। खल अग अगुण साधु गुण गाहा, उभय अपार उदधि अवगाहा। ते ते कुछ गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। दुष्ट अवगुण ग्रहण करते हैं और साधु गुण, दोनों अपार और अथाह समुद्र हैं। इसी से मैंने कुछ गुण और दोष कहे हैं कि बिना परिचाने उनका संग्रह और त्याग नहीं बन सकता। भले हो पोच सब विधि उपजाए, गनि गुण दोष वेद भी लगाए। कहें वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। भले बुरे सब ब्रह्मा से ने उत्पन्न किए हैं, और वेदों ने उनके गुण दोष विचार कर उनका विभाग कर दिया है। वेद, इतिहास और पुराण सब कहते हैं कि ब्रह्मा की सृष्टि में गुण अवगुण दोनों मिले हुए हैं। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊंच अरु नीचू, अमिव सजीवन माहुरु नीचू। सुख दुख दान पुण्य पाप दिन रात, साधु असाधु, सुजात कुजात, दानव देव, ऊंच नीच, अमृत विष, संजीवनी मृत्यु। माया ब्रह्म जीव जगदीशा, लक्ष्य अलक्ष्य रंक और निशा।
काशी मगसुर सरिक्रमनाशा मरुमारव मई देव गवाशा शरग नरग अनुराग विरागा लिंगमा गम गुण दोष विभागा। माया ब्रह्मा, जीव ईश्वर, लक्ष्मी दरिद्रता, रंग राजा, काशी मगध देश, गंगा कर्मनाशा नदी, मारवाड़ मालवा देश, ब्राह्मण मलेच्छ, स्वर्ग नर्क, प्रेम वैराग्य, ये सब मिले हैं। वेद शास्त्रों ने इनके गुण और दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोषमय विश्व के न करतार संत हंस गुण गई पयो परिय हरि बारी विकार। जगतकर्ता ने संसार में जड़ चेतन जीवों को गुण दोष से युक्त बनाया है, परंतु हंस रूपी संत जन जल रूपी दोष को छोड़कर दुग्ध रूपी गुण ग्रहण करते हैं। अश विवेक जब दे विधाता तब तजि दोष गुण मनुराता। काल स्वभाव कर्म बरियाई भले प्रकृति बस सुख भलाई। ऐसा शीर नीर न्याय ज्ञान जब विधाता देवे तब अवगुणों को छोड़कर गुणों में मन लग जाता है, परंतु समय स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले पुरुष भी माया के वश होकर भलाई से चूक जाते हैं। जो सुधारि हरिजन जिमिले दरि दुख दोष विमल जसु देहि खलहु करहि भल पाए सुसंगु मिटै न मलिन स्वभाव अभंगु। भगवान के भक्त जैसे भूल को सुधार लेते हैं और दुख दोष को दूर कर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट जन अच्छी संगति पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका स्वभाव तो अमिट है, वह मिटता नहीं। लखी सुवेश जग वंचक जेऊ भेष प्रताप पूज्यहु तेऊ उगरहि अंत न होय निभाऊ काल नेमि जिमि रावण दाहू। जो अच्छा वेश बनाकर जगत को ठगते हैं वे भी वेश के प्रताप से पूजे जाते हैं, पर बीच में ही वह कपट रूप खुल जाता है, अंत तक उसका निर्वाह नहीं होता। जैसे काल नेमि रावण और राहु का हाल हुआ। कियऊँ वेशु साधु जन मानु जिमि जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगति लाहू लोकौ वेद विदित सब काहू। साधु जन बुरा भी वेश धारण किए हों तो उनका सम्मान होता है, जैसे जगत में जामवंत और हनुमान जी का हुआ। कुसंगति से हानि और सुसंगति से लाभ होता है। लोक और वेद में यह बात सबको विदित है। गगन चढ़ाई रज प्रवन प्रसंगा की चहि मिलहि निज जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी सुमिरहि राम देहि गनिगारी। धूल वायु के साथ आकाश में चढ़ जाती है और वही नीचे को जाने वाले जल के साथ कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर तोता मैना राम नाम रटते हैं और असाधु के घर में तोता मैना गाली देते हैं। धूम कुसंगति कारिक होई लिख्यो पुराण मंजु मसी सोई। सोई जल अनल अनिल संघाता होई जलद जग जीवन दाता। कुसंग से धुआं कालिक कहलाता है और सुसंगति से वही अच्छी स्याही बनकर पुराण लिखने के काम आती है। वही धुआं जल अग्नि और वायु के संबंध से भाप रूप बादल होकर संसार को जीवन देने वाला हो जाता है। ग्रह वेशद जल पवन पटाओ पाए कुजोग सुजोग होई कुवस्तु सुवस्तु जगह लखई सुलक्षण लोग। ग्रह औषधि जल वायु और वस्त्र एक कुयोग और सुयोग को पाकर संसार में भले और बुरे पदार्थ हो जाते हैं। इस बात को चतुर लोग ही जान सकते हैं। सम प्रकाश तम पाक दो नाम भेद विधि कीन सचि शोषक पोषक समुझी जग जस अपजस दीन। यद्यपि महीनों के दोनों पखवारों में उजेला और अंधेरा एक समान रहता है, तथापि
विधाता ने उनके नामों में भेद कर दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला समझकर जगत में यश दिया और दूसरे को घटाने वाला समझकर अपयश दे दिया। जड़ चेतन जग जीव हित जिता सकल राममय जानी, बंदऊं सबके पद कमल सदा जोरी जुग पानी। जितने जड़ और चेतन जीव जगत में हैं, उन सबको राममय जानकर सबके चरण कमलों को मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। देव धनुज नर नाग खग प्रेत पितर गंधर्व, बंदऊं किन्नर रजनिचर कृपा करऊं अब सर्व। देवता दैत्य मनुष्य पक्षी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबकी मैं वंदना करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा करो। सियापति रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। जगज्जननी श्री माता जी की जय। आनंद कंद भगवान की जय। धर्म की जय हो, धर्म की जय हो।